नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मंदार और आप सबका स्वागत है मेरे चैनल इट्स बाय टेक। दोस्तों, आज का ये वीडियो बड़ा ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। इस वीडियो में हम अनबॉक्स और रिव्यू करेंगे चलो खेलो इस कंपनी के विंटेज इंडिया क्रिकेट मैकेनिकल कीबोर्ड का। अगर आप इस बॉक्स को देखें तो सामने चलो खेलो इस तरह का ब्रांडिंग दिया गया है और पूरा ही बॉक्स प्लेन डार्क ब्लू कलर में है। पीछे अगर आप देखें तो लेट्स प्ले ये लिखा गया है और इस कंपनी के वेबसाइट का एड्रेस दिया गया है। दोस्तों, ये पर्टिकुलर बॉक्स जो आप देख रहे हैं ये रिव्यू यूनिट है जिसे इस कंपनी ने मुझे भेजा है, लेकिन ना ये पेड प्रमोशन है और ना ही ये स्पॉन्सर्ड वीडियो है। सारे ही व्यूज मेरे खुद के हैं हमेशा की तरह। दोस्तों, इस पर्टिकुलर कीबोर्ड की कीमत मुझे फिलहाल मालूम नहीं है। इसकी एग्जैक्ट कीमत मैं आइदर नीचे टेक्स्ट में डालूंगा या फिर डिस्क्रिप्शन में अपडेट कर दूंगा। अगर मैं बॉक्स खोलूं तो इस तरह से ये स्लाइड होता है। इस तरह से अगर हम बॉक्स खोले तो आप देख सकते हैं अंदर यहाँ हमारा मैकेनिकल कीबोर्ड है। यहाँ पे एक हार्ड प्लास्टिक शेल दिया गया है। इसमें हमारा पेपर वर्क है जिसमें कीबोर्ड के बारे में डिटेल्स दी गई है। दोस्तों, ये एक 87 कीज मैकेनिकल कीबोर्ड है जो RGB के साथ आता है। तो 87 कीज होने की वजह से इस कीबोर्ड में नंपैड नहीं है। इसे खोलूं तो इस तरह से काफ़ी खूबसूरत इसका लेआउट है। दोस्तों, ये जो कलर कॉम्बिनेशन है ये 1992 के इंडियन क्रिकेट टीम के किट पे आधारित है। उसी के साथ इंडियन फ्लैग के भी कलर्स यहाँ पे इस्तेमाल किए गए हैं। इसका जो पूरा शेल है वो प्लास्टिक है, लेकिन ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी ये मैं कहूँगा अच्छी है। अगर बॉक्स में और देखें, बाकी और की कैप्स दी गई है। एक केबल मिलती है जिसका एक छोर टाइप C है और एक छोर टाइप A है। तो ये कीबोर्ड हमारा टाइप C केबल से कनेक्ट होता है। अच्छी क्वालिटी का की कैप कूलर भी यहाँ पे दिया गया है। अगर हम डिटेल्स देखें, एंटर को क्रिकेट बैट के आइकॉन से दिखाया गया है, तो इसे काफ़ी ज़्यादा मैं कहूँगा क्रिकेटिफाई किया गया है। ओवरऑल जो ये उनकी चॉइस है वो मुझे तो पसंद आई है। अगर आपको ये कीज़ नहीं चाहिए और आपको बेसिक नॉर्मल कीज़ चाहिए तो वो भी उन्होंने यहाँ पे दी हुई है। आप इसमें से वो कीज़ निकाल के नॉर्मल की कैप के साथ काफ़ी आसानी से इसे रिप्लेस कर सकते हैं। तो हमारे पास दोनों ही ऑप्शंस यहाँ पे दिए गए हैं। अगर मैं चाहूँ मैं अंदर की भी इस तरह आसानी से निकाल सकता हूँ, और अगर ये की खराब हो जाए तो आप इसे चेंज कर सकते हैं, या अगर आप इस की को अपग्रेड करके दूसरी की इसमें डालना चाहते हैं तो वो भी आप आसानी से ये कर सकते हैं। तो ये कस्टमाइजेबल फीचर इसे काफ़ी यूनिक बनाती है। सारे ही चेरी MX सपोर्ट करने वाले की कैप्स इससे आसानी से बैठ जाएंगे। तो दोस्तों, जो स्विच हमें इस कीबोर्ड के साथ बाय डिफॉल्ट मिलती है वो गैट्रॉन रेड स्विच है। रेड स्विच होने की वजह से आप देख सकते हैं, अगर मैं माइक के पास भी इसे लेके जाऊँ, इसकी साउंड काफ़ी कम है। इसी के साथ इसका जो फील है वो काफ़ी स्मूथ है। ये मैकेनिकल की होने के बावजूद रेड होने की वजह से इसमें कोई स्पेसिफिक की बम्प नहीं होता है और ये काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है। गेमिंग के लिए बहुत लोग इसे प्रेफर करते हैं। लगाना या रिप्लेस करना भी काफ़ी ज़्यादा सिंपल है। बस आपको इसे अलाइन करना है नीचे के दिए सॉकेट से और बस इस तरह से प्रेस करना है और ये बैठ जाती है। अगर हम इसके साउंड प्रोफाइल की बात करें, इसे N की रोल ओवर फंक्शन भी दी गई है। कुछ इस तरह से इसकी साउंड प्रोफाइल है। दोस्तों, इसमें जो इस्तेमाल की गई गैट्रॉन स्विचेस है ये बजट मिड टियर मैकेनिकल स्विचेस के कैटेगरी में आती है। तो इस तरह से रबराइज्ड आप देख सकते हैं कि फीड्स दिए हैं और यहाँ पे रबर पैड्स भी दिए हैं। यहाँ पे अगर आप देखें तो हमारा टाइप C पोर्ट है। दोनों ही साइड में, चाहे राइट या लेफ्ट से केबल निकालने के लिए पीछे ट्रैक्स दिए हैं। इस तरह से चाहे तो केबल स्ट्रेट निकाल सकते हैं आसानी से। आपके लेआउट के हिसाब से केबल को अरेंज कर सकते हैं। यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखें तो एक छोटी सी कैविटी में बटन है जिसमें ऑन और ऑफ साइन दी गई है। यहाँ पीछे जो स्टिकर है इस पे काफ़ी क्लियरली मेंशन्ड है कि इस कीबोर्ड को
इंडिया में डिज़ाइन किया है, लेकिन ये मैन्युफैक्चर चाइना में ही किया है। चलो खेलो ये एक नई कंपनी है जो कि काफ़ी अलग गेमिंग एसेसरीज बनाता है। अगर आप किसी रिस्ट रेस्ट की बात करें तो इस कीबोर्ड के साथ रिस्ट रेस्ट नहीं आता है, लेकिन मुझे इसकी कॉम्पैक्ट साइज ये काफ़ी ज़्यादा पसंद आई। तो दोस्तों अगर आप इसकी साइज कंपेयर करें तो मेरे Asus के 17 इंच ROG स्टिक से ये थोड़ा छोटा है, तो ये 15 इंच लैपटॉप की साइज का है मैं कहूँगा। तो ये लैपटॉप के लिए तो मैं कहूँगा काफ़ी अच्छी चॉइस बन जाता है। इस तरह से फीट खोलूँ तो हमें काफ़ी अच्छा इंक्लाइन एंगल मिल जाता है, और इसके जो रबर के फीट्स हैं काफ़ी स्टर्डी है। इसे इस तरह से मेरे लैपटॉप को कनेक्ट करूँ, RGB चालू हो गई है। और एक अपरेंट प्रॉब्लम यहाँ पे इमीडिएटली समझ में आती है कि इसकी RGB ये काफ़ी वीक है, इतनी कि आपको अभी लाइट में समझ में नहीं आएगी। अगर मैं रिकॉर्डिंग लाइट पूरी तरह से बंद कर दूं तो आप देख सकते हैं कि काफ़ी हल्की तरह से यहाँ पे RGB आपको दिखाई दे रही है। और अगर मैं इसकी ब्राइटनेस फुल करूँ तो ये हाईएस्ट ब्राइटनेस है, RGB ऑलमोस्ट निग्लिजिबल है। लैपटॉप की RGB देखें, रियल लाइफ में विजिबिलिटी में काफ़ी डिफरेंस है, तो इसकी RGB काफ़ी वीक है। उसके दो मेन रीज़न है। पहली चीज़, ये जो की कैप्स है वो ट्रांसपेरेंट नहीं है, उसकी वजह से लाइट पास नहीं हो पा रहा है। और सेकंड जो सबसे बड़ी गड़बड़ यहाँ पे है, तो अगर मैं यहाँ पे की निकालूँ तो आप क्लियरली देख सकते हैं कि RGB जो लाइट है वो हमारे मेन की के नीचे है। तो अगर आप यहाँ पे देखें तो ये काफ़ी मैं कहूँगा ब्राइट RGB है, लेकिन हमारे की का जो बेस है वो भी ट्रांसपेरेंट नहीं है, वो ब्लैक है। और RGB को पास होने के लिए ऑलमोस्ट कुछ भी विंडो नहीं है, छोटे सिर्फ नीचे होल्स दिए गए हैं। की के इधर कहीं भी लाइट को पास होने के लिए जगह नहीं है। तो जैसे ही मैं यहाँ पे की लगाता हूँ मेरी पूरी RGB ब्लॉक हो जाती है, और उसके ऊपर अगर मैं की कैप लगाऊँ तो ऑलमोस्ट मैं कहूँगा कि RGB 80% छुप जाती है। अगर ज़रा भी लाइट है तो ये ऑलमोस्ट दिखाई नहीं देगी। इसके RGB कस्टमाइजेशन की बात करें तो हमारे पास काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं। तो ये जो यहाँ पे राइट साइड में टर्म का आइकॉन बना है, ये हमारी फंक्शन की है। तो फंक्शन की दबा के अगर हम एरो कीज दबाएं तो हम हमारी ब्राइटनेस को कम ज़्यादा कर सकते हैं। एरो कीज दबा के हमारे RGB इफेक्ट्स के स्पीड को कंट्रोल कर सकते हैं। उसी के साथ फंक्शन प्लस इंस दबा के हम पहले 8 इफेक्ट्स और फंक्शन प्लस डिलीट दबा के आगे 14 तक हम अलग अलग लाइट इफेक्ट्स इस कीबोर्ड में इस्तेमाल कर सकते हैं। उसी के साथ हमारे F1 से लेके F12 तक ये जो फंक्शन कीज है वो शॉर्टकट कीज है, तो वो इस तरह से अलग अलग डेडिकेटेड टास्क्स रन करती है। दोस्तों भले ही इसमें काफ़ी सारे RGB इफेक्ट्स हैं और इसके हम ब्राइटनेस को भी चेंज कर सकते हैं और RGB इफेक्ट्स के स्पीड को भी चेंज कर सकते हैं, लेकिन ये सब इफेक्ट्स चेंज करने के लिए हमें कीबोर्ड की ही शॉर्टकट कीज का इस्तेमाल करना पड़ता है। इस कीबोर्ड के लिए कोई भी डेडिकेटेड सॉफ्टवेयर फिलहाल तो अवेलेबल नहीं है जिससे कि हम ये सारे कंट्रोल्स उस पर आसानी से इंस्टॉल करने के बाद कर पाए। उसी के साथ मैक्रोस कॉन्फ़िगर और कंट्रोल करने के लिए भी फिलहाल कोई ऑप्शन नहीं दिया गया है। इन दो चीज़ों को भी आपको खरीदने के पहले ध्यान में रखना होगा। अगर हम इसके डायमेंशंस देखें तो ये कीबोर्ड 36 सेंटीमीटर्स में विड्थ है और इसकी हाइट जो है 13.5 सेंटीमीटर है, और जो इसकी मोटाई है वो 2.8 सेंटीमीटर्स की है। अगर हम ये पिछली साइड को कंसिडर करें तो इसका अगर हम वेट देखें तो ये काफ़ी लाइट है, लगभग 1 किलो का है, और इसके साथ जो हमें वायर मिलती है वो 150 सेंटीमीटर्स की है। ये कीबोर्ड ना सिर्फ विंडोज लेकिन iOS के साथ भी सपोर्टेड है। अगर हम इस कीबोर्ड की वारंटी की बात करें तो इस कीबोर्ड पे स्टैंडर्ड 1 ईयर वारंटी हमें मिलती है, और अगर हम इसके पावर कंजम्पशन की बात करें तो वो सिर्फ 500 मिली एम्पियर्स है। जहाँ तक कस्टम कीबोर्ड्स की बात आती है, मैं कहूँगा इसका ओवरऑल लेआउट और डिज़ाइन अट्रैक्टिव है। कस्टम की कैप्स
उसी के साथ नॉर्मल की कैप्स भी हमें बॉक्स में ही मिलती है। तो जो लोग डाई हार्ड क्रिकेट फैन हैं उनके लिए ये काफ़ी अच्छी चॉइस बन जाती है। लेकिन इस कीबोर्ड को किस तरह से प्राइस किया जाता है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कीबोर्ड को इस तरह से डिज़ाइन किया गया है कि ना सिर्फ हम ऊपर की कैप्स लेकिन अंदर की स्विचेस को भी आसानी से रिप्लेस करके चेंज कर सकते हैं। तो ये कस्टमाइजेशन ऑप्शन ये मेरे ख्याल से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाती है उन लोगों के लिए जो कि काफ़ी अपने कीबोर्ड को खुद के हिसाब से कस्टमाइज करना चाहते हैं की सिलेक्शन तक। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक कीजिए, आपके दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। आप अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और मेरी अगली इंटरेस्टिंग वीडियो मिस ना करने के लिए नोटिफिकेशन बेल आइकॉन भी ज़रूर दबाएं। तो अगली बार फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।